اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام کرائم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں. جو آج کا رن ڈاؤن ہے وہ انتہائی خوفناک ہے. آج میڈیکل کالجز کی صورتحال آپ کو بتائیں گے کہ میڈیکل کالجز کے اندر ہو کیا رہا ہے. پورے پاکستان کے میڈیکل کالجز کے اندر الارمنگ صورتحال ہے نشے کے حوالے سے. والدین کے ساتھ ساتھ انتظامیہ بھی پریشان ہے. حکومت پنجاب اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہی ہے یہ آپ کو بتائیں گے. اور اس کے بعد مریم نواز شریف کی ضمانت کب منسوخ ہوگی، کون گیا ہے ضمانت کی منسوخی کے لیے سپریم کورٹ میں، یہ آپ کو بتائیں گے. اور پاکستان تحریک انصاف کی ان تین خواتین کی بھی بات کریں گے جن کی نااہلی سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. اور آج ان ہاؤس بھی ہمارے پاس ایک سٹوری ہے، وہ بھی پروگرام کے اندر شامل کریں گے. آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا. عبداللہ ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر قانون ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے. بات کریں گے میڈیکل کالجز کی. میڈیکل کالجز کے اندر صورتحال انتہائی تشویشناک ہے. میرے نزدیک سب سے اہم اس وقت جو مسئلہ پاکستان کا ہے وہ شاید میڈیکل کالج کی صورتحال ہی ہے. میڈیکل کالج کے طلبہ کو باقاعدہ ایک پلان کے تحت نشہ آور ادویات کے اوپر اور منشیات کا عادی بنایا جا رہا ہے. صورتحال کیا ہے، کون یہ اقدامات کر رہا ہے، حکومت پنجاب اس حوالے سے کیا کر رہی ہے، یہ آپ کو بتائیں گے. ہمارے ساتھ اس وقت سینئر رپورٹر اور جرنلسٹ جناب آصف چودھری موجود ہیں. آصف چودھری صاحب، ویلکم ٹو دا شو. جی بہت شکریہ رائے صاحب، تھینک یو ویری مچ. آصف چودھری صاحب، آج آپ کی سٹوری چھپی ہے آپ کے اخبار کے اندر اور بڑی صورتحال تشویشناک ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت شاید پاکستان کا سب سے اہم مسئلہ یہی ہے جس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. یہ معاملہ ہے کیا، پہلے یہ بتا دیجئے اور پھر یہ بھی بتائیے کہ حکومت پنجاب اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہی ہے. بیسیکلی اس کو سمجھنے کے لیے پہلے آپ کو جانا پڑے گا گلی محلوں میں جہاں پر آوارہ اور بے گھر جو ہے نوجوانوں کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا. وہاں پر منشیات کے اڈے بنے ہوئے ہیں ہر گلی محلے میں. نوجوان نسل ہماری وہاں پر بے راور کا شکار ہو رہی تھی اور وہاں سے یہ سلسلہ اب چل نکلا ہے پڑھی لکھی کمیونٹی کی طرف. اب جو ڈرگ مافیا ہے ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو پڑھی لکھی کمیونٹی ہے نا، ان کے پاس پیسہ بھی ہے اور سافٹ ٹارگٹ بھی ہیں. سافٹ ٹارگٹ اس لیے ہے کہ ایک تو وہ پے بڑا اچھا کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو جو گلی محلوں میں بچے ہیں، نوجوان ہیں، بے گھر افراد ہیں، بے روزگار ہیں. ان کو ٹارگٹ کرنا تو آسان ہے لیکن وہاں پر ان کا ریونیو اس لیول پر نہیں ہوتا کہ وہ اپنا جو اخراجات ہیں نا وہ پورے کر سکیں. اس حوالے سے انہوں نے اب یہ تھوڑی سی ڈائریکشن چینج کی ہے. اب جو پڑھی لکھی کمیونٹی ہے یعنی کہ میڈیکل اسٹوڈنٹس کی طرف آ گئی ہیں. اب جتنے بھی میڈیکل کالج ہیں، میڈیکل یونیورسٹیز ہیں، وہاں پر انہوں نے نیٹ ورک بنا لیا ہے. اس کے لیے انہوں نے پہلے وہاں کے ملازمین ان کو ٹریک کیا ہے، وہاں پر ٹین بنائے ہیں، وہاں پر ارد گرد جو بڑے ہیں نا پان شاپ ہے، دکانیں ہیں، وہاں پر سپلائی دینی شروع کی ہے. اور اس کے بعد یہ ملازمین کے ذریعے وہ میڈیکل کے طلبہ کو بچا رہے ہیں. اب یہ باقاعدہ طور پر رپورٹ ہو چکا ہے، اسپیشل برانچ ہے اس نے بھی رپورٹ کیا ہے کہ ریسنٹلی جو جناب یہ نیٹورک ہے، یہ ملزمان ہے، یہ ان کا نام ہے، یہ نشہ آور چیزیں سپلائی کر رہے ہیں میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹس کو. ان میں خواتین بھی شامل ہیں، مرد بھی شامل ہیں. یہ بڑی ہی تشویشناک ہے کہ آپ وہ پڑھی لکھی کمیونٹی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور خاص طور پر ان کا ٹارگٹ وہ ہے جو ہاسٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں. دوسرے شہروں سے آئے ہوئے طلبا جو یہاں پر ہاسٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں، رات کے وقت ان کو سپلائی دیتے ہیں اور وہ اسٹوڈنٹ نشے کے عادی ہو رہے ہیں. تو چوہدری صاحب، یہاں پر انتظامیہ کیا کر رہی ہے؟ میڈیکل کالج کے اندر ایک پورا میکانزم موجود ہوتا ہے، سیکیورٹی گارڈز موجود ہوتے ہیں، پھر ہماری انٹیلیجنس کے لوگ جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ ایک بہت بڑا آپ کا ذہین طبقہ جو ہے اس کو ٹارگٹ کر لیا گیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی چھوٹی موٹی یا غیر دانستہ سازش نہیں ہے. مجھے تو یہاں پر کوئی غیر ملکی ہاتھ بھی نظر آتے ہیں جن کا ٹارگٹ یہ ہے کہ جو آپ کی آئندہ نسل ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا جائے. جی جی بالکل ایسے ہی اشارے مل رہے ہیں. دیکھیں یہ جو اس کی بیس ہے وہ افغانستان کے بارڈر ہے، وہاں سے سپلائی آتی ہے. یہ لاہور میں بڑے بڑے شہروں میں پشاور ہے، پشاور سے یہ لاہور میں پہنچتی ہے. لاہور میں یہ بہت بڑا جو ہینڈلر ہیں، لوکل ہینڈلر جسے کہتے ہیں، بڑا نیٹ ورک ہے ان کا. انہوں نے یہ سپلائی دینی شروع کی ہے ملازمین کے تھرو. اس میں سیکورٹی گارڈ بھی شامل ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ وہ خود ڈائریکٹلی وہاں پر سپلائی دیتے ہیں. اس میں میڈیکل یونیورسٹی اور میڈیکل جو کالجز ہیں ان کے سیکیورٹی گارڈ ہیں، ملازمین ہیں، ان کے چائے سپلائی کرنے والے ہیں، ان کو جو سامان مہیا کرتے ہیں انہوں نے رکھے ہوئے ہیں پرائیویٹلی کچھ ملازمین، ان کے ذریعے بھی یہ بچائی جاتی ہے.
और बड़ी बात इसमें यह है कि ये काफी हद तक पेनिट्रेट कर चुकी हैं। आप गवर्नमेंट को जब ये पता चला, एजेंसियों ने रिपोर्टिंग की, उन्होंने फिर गवर्नमेंट ने फौरी तौर पर एक्शन लिया है। उन्होंने इसमें कमेटियां बना दी हैं जिसमें उन्होंने साइकाइट्रिस्ट भी रखे हैं, साइकाइट्रिस्ट को हेड बनाया है, साथ मेडिकल मेडिसिन के प्रोफेसर हैं और भी हैं उसमें। 6 रुकनी कमेटी है हर मेडिकल कॉलेज की, हर मेडिकल यूनिवर्सिटी की। उन्होंने कहा है कि इनके तमाम तलबा के टेस्ट किए जाएं, इनकी जो इसमें क्रोनिक किस्म के ड्रग यूजर्स हैं उनकी मिकदार चेक की जाए कि वो कितनी पी रहे हैं और इनके बॉडी में कितनी सलाहियत कर चुकी है, उनकी रिपोर्टिंग ये लाजमी करार दे दिया गया है। आसिफ शोर साहब, मैं दोबारा वजाहत चाहूंगा इस हवाले से कि हुकूमत पंजाब ने इस हवाले से ये लाजमी इकदाम किया है कि तमाम मेडिकल कॉलेजेस के अंदर एक कमेटी बनाई जाएगी, जो कमेटी इन तमाम तलबा के ब्लड टेस्ट लेगी, इनका ये तयन किया जाएगा कि इनके कौन सा नशा इस्तेमाल कर रहे हैं, मिकदार कितनी है और कौन सी स्टेज के ऊपर है। जी बिल्कुल, ये लाजमी डिक्लेयर कर दिया गया है, इसमें कमेटी को मैंडेट दिया है, टीओआर भी बना दिए गए हैं, इसमें बकायदा ऑफिशियली एक लेटर जारी किया है जिसमें टीओआर हैं। टीओआर में ये चीज उन्होंने बिल्कुल मैंडेटरी कर दी है कि हर तालिबे इल्म का एक टेस्ट होगा, टेस्ट में उसकी सारी प्रोफाइलिंग होगी, उसका केस क्या, उसका केस तैयार होगा, हर तालिबे इल्म की प्रोफाइलिंग होगी, उसमें ये डिटरमाइन किया जाएगा कि कितने तालिबे इल्म हैं जो नशे में हैं और किस हद तक इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन सा नशा इस्तेमाल कर रहे हैं। सबसे ज्यादा जो जिनको अभी तक इन्फॉर्मेशन मिली है वो क्रिस्टल की है, आइस नशा जो है वो सबसे ज्यादा नशा है जी। ये तो ये जो जदीद नशा है, सिंथेटिक नशा इसे कहते हैं, ये आइस, ये तो इंतहाई खतरनाक नशा है, ये 2-3 महीने के अंदर फारिग कर देता है आपको। यही यही सबसे ज्यादा तश्वीशनाक बात है ना कि उन्होंने पता चला है कि ये आइस नशा जो है ना ये सुवंस में ज्यादा पसंद किया जा रहा है और उसकी सप्लाई ज्यादा है। ये कसूर में एक रैकेट काम कर रहा है जिसमें मेरी डीपीओ से बात हुई थी, दाद नवाज मरबत साहब हैं, उन्होंने ये चीज इंश्योर की है। कल गुफ्तगु में करते हुए उन्होंने बताया है कि ये एक रैकेट है, उसका हेड ये है और हमने इसे रेड भी किया है, उसकी गिरफ्तारी के लिए वो लाहौर में किसी जगह पर मफरूर हो गया और हम इसको ट्रैप कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि ट्रेस करके इसको अरेस्ट करें। वो सप्लाई दे रहा था प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में, इसी तरह बहुत सारे लाहौर में भी इसी तरह हैं जो नेटवर्क है वो ऑपरेट कर रहे हैं और उनका टारगेट यही मेडिकल स्टूडेंट्स है, वहाँ पर आइस प्रोवाइड कर रहे हैं और रात के वक्त ये ज्यादातर ऑपरेट करते हैं जब ये सारे एडमिनिस्ट्रेशन वीक होती है, कमजोर होती है, वहां पर कोई जरा सुपरविजन नहीं होती है। तो वो अपने दूसरा सवाल मेरा यही था आपसे कि जो तलबा के टेस्ट हैं ये तो फिर सेकंड की बात है कि अब इनको क्योर किया जाए, लेकिन जो पहला स्टेप होना चाहिए था वो ये था कि क्या इकदाम किए जा रहे हैं। उस हवाले से आपने बता दिया कि इस नेटवर्क को ब्रेक करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि हम रवायती तौर के ऊपर जिस अंदाज के अंदर काम कर रहे हैं वो काफी होगा, या इस हवाले से हमें इंटेलिजेंस की मदद लेनी पड़ेगी, हमें एंटी नार्कोटिक्स फोर्स की मदद लेनी पड़ेगी, हमें आईबी स्पेशल ब्रांच आईएसआई की मदद लेनी पड़ेगी, क्योंकि ये बाहर आपको बहुत छोटा सा एलिमेंट नजर आता है लेकिन इसके दूरस्थ नतायज बरामद हो सकते हैं, आपकी आने वाली एक पूरी की पूरी नस्ल तबाह बर्बाद हो सकती है अगर फौरी तौर के ऊपर ठोस इकदाम ना किए गए। जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। पाकिस्तान की क्राइम की वर्ल्ड में सबसे खौफनाक जो अब तक का है माफिया, वो ड्रग माफिया है, जिनके हाथ बहुत लंबे हैं, जिनकी पहुंच बहुत ज्यादा है, जो बहुत स्ट्रांग है, बहुत ज्यादा खौफनाक है, इनको हाथ डालना इतना आसान नहीं है। अब ये ANF की जिम्मेदारियों में बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है, ANF को एक्टिव होना पड़ेगा। पुलिस का रवायती हथकंडा है कि वो सिर्फ कॉस्मेटिक मैयर लेते हैं, छोटे छोटे जो लोग पीने वाले हैं उनको गिरफ्तार करके ड्रग पेडलर शो कर देते हैं, वो इसी तरह इनको जब छुपाते रहते हैं क्राइम को तो वो क्राइम मजीद बढ़ता जा रहा है। लिहाजा अब ANF और हमारी सिक्योरिटी एजेंसी की जिम्मेदारी अब ज्यादा बढ़ गई है, उनको ये किरदार अदा करना पड़ेगा, इसका नेक्सस तोड़ना पड़ेगा, इनकी सप्लाई चेन तोड़नी पड़ेगी जो अफगानिस्तान से आती है। अफगानिस्तान सबसे ज्यादा मंशियात सप्लाई करने वाला मुल्क है, पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है, पाकिस्तान अंडर थ्रेट है, पाकिस्तान की नौजवान नस्ल अंडर थ्रेट है सबसे ज्यादा। तो साहब ये जो थ्रेट, आप माशाल्लाह क्राइम रिपोर्टिंग के अंदर एक बड़ा नाम रखते हैं, आपने क्या इस हवाले से डिग आउट किया है कि जो सिंथेटिक नशे हैं इनको तो दूसरे शहर से लाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, अब शहरों के अंदर जो है वो छोटी छोटी लेबोरेटरीज बन गई हैं जहां पर आप रोजाना की बुनियाद के ऊपर मनों के हिसाब से ये सिंथेटिक नशा बना सकते हैं। यू नीड अ केमिकल और उस केमिकल को आपने मिक्स करना है, आप सिंथेटिक या आइस नाम का नशा बना सकते हैं। जी बिल्कुल, बना रहे हैं और बन भी रहा है। इसमें सबसे ज्यादा अफसोसनाक बात यह है कि हमारी पुलिस इसको प्रोटेक्ट कर रही है, पुलिस की अंडर प्रोटेक्शन ये सारा कुछ हो रहा है, जो इलाके के SHOs हैं वो उनको बैक कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं इनडायरेक्टली,
और गवर्नमेंट हमारे सीनियर पुलिस अफसरान को भी इन चीज़ों का पता है, लेकिन वो मजबूर है, उनके ऊपर शायद प्रेशर ज्यादा है, उनके ऊपर वो जिम्मेदारियां और ज्यादा है, वो ये शायद समझते हैं कि ड्रग वाला इशू इतना बड़ा सीरियस नहीं है, जबकि सबसे ज्यादा इस वक्त सिग्निफिकेंस इसी की है, सबसे ज्यादा इस वक्त थ्रेट नौजवान नस्ल को ड्रग मंशिया डीलर से है। डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल आपसे ये करना चाहूंगा कि आपने बताया कि मेडिकल कॉलेजेस के तलबा व तालबात के टेस्ट किए जा रहे हैं, क्या ये वंस हैं या फिर ये हर 6 माह बाद या साल बाद लाजमी करार दिए गए? देखिए जी, अभी तो वंस अपॉन अ टाइम उन्होंने किया है, और लेकिन इसको कंसिस्टेंसी के लिए इसको मसलसल करना पड़ेगा, अगर इन्होंने इसको ब्रेक दिया तो ये ज़्यादा नुकसान से साबित हो सकता है, और ये इसको पीरियडिकली इनको हर 6 माह बाद हर साल बाद रिपीट करना पड़ेगा, और मसलसल इसको उन्होंने स्टूडेंट्स को अंडर ऑब्जर्वेशन रखना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ चौधरी आपका। मेरे नज़दीक आसिफ चौधरी ने जो खबर ब्रेक की है, ये खबर पाकिस्तान की आज की सबसे अहम और बड़ी खबर है कि मेडिकल कॉलेजेस के अंदर ड्रग माफिया की मौजूदगी का एतराफ़ कर लिया गया है, और इस एतराफ को कंपनसेट करने के लिए आपने मेडिकल कॉलेजेस के तलबा और तालिबात के टेस्ट करवाने शुरू किए हैं। ये इस बात का सबूत है कि मेडिकल कॉलेजेस के अंदर ड्रग चेन मौजूद है, उसको तोड़ने के लिए हुकूमत इकदाम कर रही है। पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी की वाकयात और कार्रवाइयां कोई नई चीज नहीं है, लेकिन इस दफा दुश्मन ने जो कार्रवाई करने का आगाज किया है, मैं समझता हूं कि आज तक पाकिस्तान की तारीख में सबसे खौफनाक जो वार किया गया है वो ये है कि पाकिस्तान के आने वाले इंटेलेक्चुअल्स को, पाकिस्तान के आने वाले दानिश्वरों को, पाकिस्तान के आने वाले जहीन तलबा व तालिबात को, पाकिस्तान की नस्ल को तबाह बर्बाद कर दिया जाए, और इंशाल्लाह ताला दुश्मन इस हवाले से नाकाम होगा। अब्दुल्ला मलिक साहब, आप समाजी कारकुन भी हैं, सोशल एक्टिविटीज भी आपकी बहुत ज्यादा है, सबसे पहला सवाल तो यह कि इसकी रोकथाम के लिए आपके नजदीक क्या मेजरमेंट्स होने चाहिए, क्या इकदाम हमें करने चाहिए, और दूसरा सवाल यह कि अगर कोई तालिब इल्म इनकार कर देता है कि मैं मेडिकल टेस्ट नहीं करवाना चाहता, तो यह मेरा ख्याल है उसका राइट है, क्या इस हवाले से कोई कानून साजी की जाएगी या कानून उसको यह इख्तियार देता है कि वह अपना टेस्ट ना करवाए, या फिर इंतजामिया इस हवाले से बाइख्तियार है, क्या कानून क्या कहता है? देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको खराज तसीम पेश करना चाहूँगा कि आज का जो सबसे क्रिटिकल इशू है, जो एक मैनेस है सोसाइटी में, आपने अपना एक हक इस्तेमाल किया जैसे स्टेक होल्डर का होता है। सेकंडली, मैं चौधरी आसिफ साहब को ट्रिब्यूट देना चाहूँगा कि उन्होंने डॉन में आज ये स्टोरी छापी है, और आज की बड़ी खबर है, सबसे बड़ी खबर है, बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। अब मैं आपको ये बताऊँ कि जब ये मैनेस फैला तो 2018 में मैंने ये एक एप्लीकेशन दी थी जनाब साकिब निसार साहब को, जब उस वक्त के चीफ जस्टिस थे, वो 2018 का सुओ मोटो केस है, उसमें चारों जो सुपाई आईजी से चीफ सेक्रेटरी से उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भारत तलब किया। और मुझे याद है जब आपने ये रिट दायर की थी, उन दिनों में मेडिकल कॉलेज के तलबा व तालिबात अपने कमरों के अंदर मुर्दा पाए जा रहे थे, हर दूसरे महीने कोई ना कोई ऐसा केस आ रहा था। बिल्कुल, अब लेकिन यह कि बदकिस्मती की बात यह कि जो कि उनका लास्ट डेट था, और 16 जनवरी 2019 को उन्होंने ये रिमार्क्स दिए थे कि मुझे लग रहा है कि हुकूमत की तरजीहात में मंशियात के रोकथाम और नई नस्ल को बचाने के लिए कोई इकदाम नहीं है। इस अफसोस के अलावा पाकिस्तान के ये उनके अल्फाज थे कि मलिक साहब, अफसोस के अलावा इस बात पर क्या कहा जा सकता है जब हुकूमत की तरजीहात ही ना हो। अब दूसरी बात, बड़ी अहम बात यह है कि हमने उसका पीछा नहीं छोड़ा, अभी वो भी चल रहा है। हमने लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट फाइल की, और वो जस्टिस शाहिद जमील साहब की कोर्ट में ज़ेर समात है, पहले वो जस्टिस जवाद अहमद साहब की कोर्ट में थी, उन्होंने भेजा था कि इस पे अहम मसला है, इसको फुल बेंच बनाया जाए। हमारे जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है, उन्होंने डिक्लाइन कर दिया था, फिर वो मैटर चला गया शाहिद जमील साहब के पास। हमारी इंतजामिया से इस पर कई मीटिंग्स हुई हैं, जिस चीज़ का आप जिक्र कर रहे हैं, आसिफ चौधरी साहब जिक्र कर रहे थे कि हेल्थ प्रोफाइल का, ये हमने सुजेस्ट किया था कि स्कूलों में और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनमें बच्चों का हेल्थ प्रोफाइल बनाया जाए, जब वो दाखिल हो उस वक्त गाहे बगाए अगर उसका कोई एटीट्यूड चेंज होता है, उसमें कोई तब्दीलियाँ आती हैं, तो वो उसमें कंपलसरी होगा। अब आपके 2-3 क्वेश्चन बड़े अहम हैं। ये सवाल जो आपने उठाया या अदालत ने भी उठाया था कि क्या कोई लीगल इश्यूज तो नहीं, कंपल्शन तो कहीं पे कॉम्प्लिकेशन तो नहीं आएंगी कि अगर एक पेरेंट्स है वो कहेंगे ये प्राइवेसी है, हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चे का नाम जाहिर किया जाए, तो अदालत को बताया गया था कि इस किस्म की कोई कबाहत तो नहीं है, चूँकि अब तक लेजिस्लेशन मौजूद नहीं है, लेकिन इस किस्म का हेल्थ प्रोफाइल बनता है। और एक फिर ये भी हमने उसमें ऐड करवाया कि जब बच्चे का, मतलब यहाँ रोकूंगा आपको, मेरी जो कानून के साथ अंडरस्टैंडिंग है
وہاں پر میرا خیال ہے کہ یہ بات کہیں نہ کہیں موجود ہے قانون کے اندر کہ اگر میں یہ کہوں کہ میں اپنا میڈیکل ٹیسٹ نہیں کروانا چاہتا، میں اپنی رپورٹس کو پبلک نہیں کرنا چاہتا، تو اس کے اوپر پابندی ہے، آپ میرا میڈیکل ٹیسٹ نہیں کر پائیں گے۔ اگر یہی صورتحال میڈیکل کالجز کے طالبات کا اور طلبا کے ساتھ ہوتی ہے، کوئی کہتا ہے میں نے ٹیسٹ نہیں کروانا اور قانون مجھے یہ شیلٹر دیتا ہے، پروٹیکشن دیتا ہے، وہاں پر کیا حالات ہوں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دیکھیے اس میں بہت ساری کباہتیں آئیں گی، مثلاً پیرنٹس اس چیز کو ایڈمٹ نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ اس کی یہ ہے کہ جو ہمارا جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں، ہم چیزوں کو ڈگ آؤٹ نہیں کرتے، ہم چیزوں کو چھپاتے ہیں، ہم سینس آف سیکیورٹی مینٹین رکھنا چاہتے ہیں۔ اور پھر یہ رائٹس بھی ہیں کہ آپ کے جو اگر کوئی آپ کے یہاں اس قسم کی چیزیں پائی جاتی ہیں تو فیملی بھی چاہے گی، لیکن وہ جو پرفارمر بن رہا ہے وہ کورٹ نے کہا ہے ایڈیشنل سیکرٹری ہوم کو طلب کر کے کہ آپ 30 ڈیز کے اندر اس میں نہ صرف سیکرٹری، اب میں آپ تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ بدقسمتی کی بات ہے جس بات کی طرف آپ اور چوہدری صاحب نے ڈبیٹ کیا ہے، یہ بڑا کوشچنیبل چیزیں ہیں۔ اور بدقسمتی کی جو بات میں کہنے جا رہا ہوں، یہ چیزیں چوہدری صاحب کو معلوم ہیں لیکن ہماری انتظامیہ کو، ہماری ایجنسیز کو یہ نہیں معلوم کہ ناک کے نیچے کیا ہو رہا ہے۔ اور جب ہم نے کہا تھا کہ جو آپ کی اسپیشل برانچ ہے اس کو آپ سیاستدانوں کے پیچھے لگانے کی بجائے یہ ذخیر اندوزوں کے خلاف، منشیات فروشوں کے خلاف لگائیں، تو کورٹ نے پھر کہا تھا کہ آئی جی کو کہ آپ تمام ایس ایچ او سے کہیں کہ اگر ان کے ہاں اس قسم کے ایلیمنٹ پائے گئے تو پھر وہ نوکری سے فارغ ہوگا۔ یہ آخری جو ہماری ہیئرنگ ہوئی تھی اس میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کو انہوں نے کہا تھا، انہوں نے کہا کہ چونکہ پولیس آتی تو ہمارے انڈر ہی ہے لیکن ڈائریکٹلی یہ میرے اختیارات نہیں ہے کہ میں ان کو کنوے کروں۔ پھر انہوں نے کہا تھا کہ آپ میری طرف سے آئی جی پنجاب کو کہیں۔ ملک صاحب مجھے ایک بات بتائیے کہ کیا ہمارے چیف جسٹس کے ریٹائرڈ ہوتے ہی ایس او پیز چینج ہو جاتے ہیں؟ کیا ان کے فیصلے ریورٹ کر دیے جاتے ہیں؟ کیونکہ ثاقب نثار صاحب کے بعد اس معاملے کو کسی نے ٹیک اپ ہی نہیں کیا، اب موجودہ چیف جسٹس ریٹائر ہو جائیں گے تو مجھے یوں لگتا ہے، میں ممکن ہے بلکہ اللہ کرے کہ میری یہ خام خیالی ہو، کہ انہوں نے جو ڈیسیژنز دیے ہیں وہ بھی ہم سائٹ پہ رکھ دیں گے کہیں پر، اور پھر نئے چیف جسٹس کی جو ہے وہ ہیئرنگز ہوں گی، ان کے فیصلے ہوں گے، اور پھر ہم کہیں گے جن پہ عمل درآمد ہونا ہے، اور پھر ان کے جاتے ہی ہم انہیں بھی بھول جائیں گے۔ کیا قانون یہ کہتا ہے؟ رائے صاحب بڑی تکلیف سے بات آپ نے کر دی ہے۔ دیکھیے جہاں جس نہج پہ سو موٹوز کی ہم بات کرتے ہیں، یہ پبلک انٹرسٹ کے تھے، میاں ثاقب نثار صاحب نے چھوڑے تھے، بدقسمتی سے ہمارے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں انہوں نے ان کو پریورٹی نہیں دی۔ انہوں نے 3 سو موٹو لیے، ایک کا انہوں نے پھر خود ہی وڈرا کر لیا جو آخری چیف آرمی اسٹاف والا تھا، 2 انہوں نے اور لیے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک جو بریگیڈیئر اسد صاحب تھے ان کا، اور ایک اور انہوں نے اور لیا تھا، وہ ان کے بھی ابھی تک دونوں کے کچھ ہمیں رزلٹس نہیں آئے۔ اب ہمیں کنوے کیا گیا کہ جو ہمارے آنے والے چیف جسٹس ہیں، جسٹس گزار صاحب یقیناً چونکہ وہ آپ کے پروگرام کے بھی تھے، انہوں نے کنوے کیا ہے کہ وہ انشاءاللہ جو نیا سال ہوگا اس سے جو سو موٹو پینڈنگ بھی پڑے ہیں اور بھی جو مفاد عامہ کے چیزیں ہوں گی وہ اس پہ سو موٹو نوٹس لیں گے۔ یعنی ہم یہ سمجھیں کہ اگلا سال جوڈیشل ایکٹیویزم کا سال ہوگا، بالکل اگلے 2 سال جوڈیشل ایکٹیویزم کریں گے۔ دیکھیے ایسے معاشرے جہاں پر بیڈ گورننس ہو، قانون کی حکمرانی نہ ہو، وہاں پر جوڈیشل ایکٹیویزم کو ہونا ضروری ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جس قسم کے مسائل ہیں، جس قسم کے حالات سے ہم گزر رہے ہیں، ادارے کام نہیں کر رہے، بیڈ گورننس ہے، شفافیت ہے نہیں، کرپشن ہے، میل پریکٹس ہے، نیپوٹزم ہے، آپ جیسے لوگ جہاں بیٹھ کر بلیو کریں ان چیزوں کو ڈگ کرتے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کتنے پروگرام کیے۔ اور ہم نے کہا تھا کہ دیکھیے اگر آپ ہی کے الفاظ میں کوٹ کرتا ہوں کہ میاں صاحبان شہباز شریف صاحب ایک اوپر بھی عدالت ہے، آپ حتمی عدالت سے شاید نہ بچ پائیں، یہاں سے آپ بچ پائیں، جس قسم کے مظالم ان دور میں ہو رہے تھے اور ان مظالم اور ان چیزوں کی کنٹینیوٹی ہے۔ جس سوسائٹی میں ایک 14 سال کی بچی کو یار سنسار کر دیا جائے تو اس معاشرے کی زبو حالی پر میں کیا کہوں؟ اور وہ پھر لوگ خاموش رہے ہیں، یا تو بزدلی ہوتی ہے یا پھر آپ مسائل سے کوئی توجہ نہیں دینا چاہتے۔ تو ان پروگراموں کے ذریعے جب آپ بات کرتے ہیں تو بنیادی طور پر جو سامعین ہوتے ہیں، سننے والے ہوتے ہیں، ان کو شعور دینا ہوتا ہے کہ وہ سنیں، سوچیں، سمجھیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کے ساتھ کیا کھلواڑ کھیلا جا رہا ہے، اور یہ ان کے مکران ہیں، ان کے کانوں تک جون تک نہیں رکھتی، کیونکہ ان کے بچے جہاں پڑھتے کہاں ہیں، وہ تو لندن میں، امریکہ میں، کینیڈا میں پڑھتے ہیں، یہاں تو غریب کا بچہ پڑھتا ہے۔ اور پھر آپ نے یہ دیکھا، جیسے چوہدری آصف صاحب کو میں پھر سلام پیش کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے جس سٹوری کا آج کیا ہے، انشاءاللہ ہم ان کو کورٹ میں ایز اے معاون بلائیں گے، آپ کو بھی بلائیں گے تاکہ کورٹ کے سامنے چیزیں رکھی جائیں کہ ایک ایس ایچ او، دیکھیں ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے 2 لوگوں کے گرد گھومتا ہے، ایک ایس ایچ او اور ایک جو مجسٹریل نظام ہے، اگر یہ دونوں بلیو کریں ایک پچ پہ آ جائیں تو کسی کے جرت ہی نہیں ہے کہ وہ ایس ایچ او ماں ہوتی ہے اپنے علاقے کی، ماں ہوتی ہے اور ماں سے کچھ بھی چھپا نہیں ہوتا۔ اس ایس ایچ او کے اور اس تھانے کی معاونت کے بغیر منشیات کا دھندہ ہو ہی نہیں سکتا۔ دیکھیں نا یہ جو ناجائز منی ہے،
इसी काम वहीं से आती है, वहीं से वो अफसरान को ऊपर पहुंचाता है। हमने कहा था जब ये हमारी मीटिंग हो रही थी जो आईजी की तरफ से नुमाइंदे थे, हमने कहा था कि आप अगले हफ्ते तमाम जो लाहौर के इवन SHO था इसको मॉडल बना लेते हैं, उनसे NOC लेके आए कि मेरे एरिया में कोई ड्रग पेडलर नहीं है, किसी एक SHO ने 86 थानों के ये नहीं जमा करवाया। इंतहाई बदकिस्मती की बात है मलिक साहब के पुलिस इस किस्म का कोई भी सर्टिफिकेट या यकीन दहानी अदालत को जमा नहीं करा सकी, और हमारी हमेशा ये कोशिश रही है कि उन बीमार जहनों के ऊपर भी दस्तक देते रहें जो इक्तदार के ऐवानों के अंदर बैठे हैं, जो ताकत की सीटों के ऊपर नशस्तों के ऊपर बैठे हैं। किसी हद तक हमारी दादरसी हो जाती है, हमारी आवाज़ सुनी जाती है, लेकिन हमने अपनी रविश नहीं छोड़ी। हम कल भी दस्तक दे रहे थे, हम आज भी दस्तक दे रहे हैं, और इंशाल्लाह आने वाले कल में भी दस्तक देते रहेंगे, और इन बीमार जहनों को इसलिए मजबूर करते रहेंगे कि वो इस सोसाइटी इस मुआशरे की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करें। वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मरियम नवाज शरीफ की जमानत के हवाले से बात करेंगे। मरियम की जमानत की मंसूखी के लिए किसने दरख्वास्त दी है, सुप्रीम कोर्ट तक क्या फैसला कर सकता है। वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर साबिक वज़ीर आज़म की दुख्तर मरियम नवाज शरीफ की जमानत की मंसूखी के लिए नैब ने एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट से राबता कर लिया है। मरियम नवाज शरीफ की जमानत मंसूख होगी या नहीं होगी, ये फैसला तो सुप्रीम कोर्ट को करना है, लेकिन इस्तदा क्या की गई है नैब की जानिब से, क्यों कर ये दरख्वास्त दायर की गई है, जानते हैं अपने रिपोर्टर अलादात सदीकी से। जी अलादात सदीकी, मरियम के सख्ती अभी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। जी, नैब ने मरीम नवाज की जमानत मंसूखी के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। नैब ने लाहौर हाई कोर्ट के 31 अक्टूबर 2019 के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है। नैब ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त में मौकफा अपनाया है कि लाहौर हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के अहकाम पर खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के जो अहकाम थे उनके खिलाफ फैसला दिया है। हाई कोर्ट ने जमानत केस में शवाहिद पर ऑब्जर्वेशन दी जिससे ट्रायल मुतासर होने का खदशा है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने अदालत से लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कलादम करार देने की इस्तदआ करते हुए कहा है कि मरियम नवाज 2008 में चौधरी शुगर मिल्स की 47% शेयर के साथ सबसे बड़ी शेयर होल्डर रही। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद बहुत से कानूनी सवालात पैदा हो गया है, लिहाजा मरियम नवाज शरीफ की जो जमानत जो लाहौर हाई कोर्ट ने दी है उसके खिलाफ ये दरख्वास्त आज बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। जी बहुत बहुत शुक्रिया अलादा सदीकी आपका। अब्दुल्ला मलिक, कौन सा फैसला ऐसा हाई कोर्ट ने दे दिया है जिसे नैब ये कहती है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकाम की खिलाफ वर्जी है, और मरियम की जमानत किस ग्राउंड के ऊपर हुई थी, थोड़ा वजाहत के साथ बयान करें। देखिए, मैं उस दिन उस कोर्ट में मौजूद था, ये जस्टिस जनाब अली बकर नजवी साहब की और सरदार अहमद नईम साहब का डिवीजन बेंच था। उस दिन अदालत ने नैब से पूछा कि ये बताइए कि जो रमजान शुगर मिल में जो शेयर की बात है तो ये किस तारीख को हुए थे, कौन से ईरा में होते, तब मरियम नवाज शरीफ साहब की एज क्या थी, क्या जो अकाउंट्स थे वो क्या वो जो पैसा था डायरेक्टली उनके अकाउंट्स में मुंतकिल हुआ। यकीन जानिए कि नैब के पास इस किस्म के कोई शवाहद नहीं थे और नैब आएं दाएं बाएं शायें करता रहा, खाली हवा के अंदर इल्जाम लगाए गए। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात थी, और नैब के पास कोई ऐसे ठोस, देखे ना अदालतें देखती हैं कि क्या जो बेनिफिशरी है उसने किस किस्म के पैसा किन ज़राए से उस बेनिफिशरी के अकाउंट में आया, क्या बेनिफिशरी को उस वक्त एज क्या थी। देखिए ये तो बहुत पुरानी बात है, जब वो 18 साल से भी कम उम्र की थी। मैं ये नहीं कहता, मैं कोई उनका लॉयर नहीं हूँ, मैं तो एक एनालिस्ट आपके सामने बैठा हूँ, लेकिन चूंकि मैं और ग्राउंड्स के ऊपर रियलिटीज पे बात कर रहे हैं, जो फैक्ट्स हैं मैं आपको वो बता रहा हूँ कि यकीनन जब नैब वाले, मैं खुद हैरान था कि ये इतना हाई प्रोफाइल केस है और नैब के लोग जिस अंदाज में उस केस को प्लीड कर रहे हैं तो बड़ी वेरी पैथेटिक था। मलिक साहब, कहीं कोई ढील का मामला तो नजर नहीं आता, अदालतें ऐसा काम हरगिज नहीं करती, ये मामला तो प्रोसिक्यूशन करती है, वही डील देती है, वही डील देती है, और फिर अदालतें तो शवाहिद की बुनियाद के ऊपर फैसला करती हैं। अगर यहां पर शवाहिद ही पेश नहीं करेगी नैब तो फिर डील और ढील का तासुर तो आएगा। लेकिन एक तो चीज आती है कि दूसरे क्रिमिनल प्रोसीडिंग और नैब के कानून में फर्क है। नैब जो होता है कि वो जो मुजरिम मुलजिम होता है उस पर बार होता है कि जो नैब ने उन पर एलिगेशन है वो प्रूव करे, तो जो मुलजिमान की पार्टी लॉयर थे उन्होंने ये प्रूव किया कि जो हम पे एलिगेशन लगाए गए हैं इनमें कोई सदाकत नहीं है, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, हमें सिर्फ और सिर्फ चूंकि ये मियां नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं तो उस बुनियाद पर हमें ये हमारे खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग हो
रही हैं। मैं टोटलिटी में ये कहना चाहूँगा कि नैब सुप्रीम कोर्ट में तो ज़रूर गया है, लेकिन बिलीव करें जैसे मियाँ शहबाज शरीफ के केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा, उन्होंने तो करप्शन के खिलाफ एक स्टैंड लिया है, उन्होंने वो तो अपने दायरे को उस चीज़ को बचा रहे थे, तो आप यह क्या उठा के ले आए हैं। यकीनन इस केस में भी सुप्रीम कोर्ट के इस किस्म के रिमार्क्स मैं समझता हूँ कि एक सर्टिफिकेट हैं, और शहबाज शरीफ ने उन अल्फाज को सुप्रीम कोर्ट के उन जुमलों को बाकायदा इस्तेमाल किया अपने डिफेंस के लिए। मैं तो ये कहना चाहूँगा कि आज इस प्रोग्राम को आप बिल्कुल रिजर्व कर रखिएगा कि जब ये केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में टेकअप होगा तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यही कहेगी कि जब आपके पास सबूत नहीं होते तो आप फिर सियासतदानों की क्यों पगड़ी उछालते हैं। बिल्कुल ये कहेगी, क्योंकि इस केस में कोई इस किस्म की वो नहीं है कि देख रहे हैं, ये बहुत एक तो बहुत पुराना केस है, फिर उनकी जो मैं ये नहीं कहता मामला तो टीटीज का बनाया जा रहा है ना कि जी आपने बैरून मुल्क से पैसे मंगवाए हैं, किस मद में मंगवाए हैं, किसने भेजे हैं, तो ये सबूत तो मरियम को देने चाहिए, वो क्यों नहीं दे पा रही है। देखिये इसमें जो मनी ट्रेल उन्होंने दी थी उसमें वो मनी ट्रेल बिल्कुल उनकी बजाय तौर पर मैच करती थी, इसमें कोई टेंशन नहीं थी इनके पार्ट पे। देख रहे जब उनके शेयर तकसीम हुए, जब उनका बिजनेस तकसीम हुआ, वो जब दादा ने ट्रांसफर किए, बाप ने ट्रांसफर किए, तो देखना अब इन बच्चों को तो जो प्रॉपर्टी आई है वो दादा के थ्रू है, बीच में से फादर को एक्सक्लूड किया गया है, दादा ने डायरेक्ट अपने पोते पोतियों को ट्रांसफर की है। देखना बादी नजर में हम मान भी लें कि करप्शन हुई है तो फिर वो करप्शन किसको साबित करनी है, जाहिर प्रोसिक्यूशन को साबित करनी होती है, नैब के प्रोसिक्यूटर होते हैं, वो कहते हैं कि जी हमारे पास ये शवाहद मौजूद हैं, हमारे पास ये अकाउंट्स हैं, हमारे पास ये ज़राए हैं, इनकी बुनियाद पर हम ठोस दलाल से कह सकते हैं कि इसमें मैल प्रैक्टिस हुई है, करप्शन हुई है, और जो स्टेक गवर्नमेंट का पैसा है वो लूटा गया है। जब आप साबित नहीं कर पाएंगे तो वो जो मुलजिम होता है उसको बेनिफिट डाउट उसी को जाता है ना, और यकीनन अदालत ने ये कोई मैं आपको बर्म ला कहता हूँ कि इस कोर्ट ने, इस बेंच ने मरियम नवाज शरीफ साहिबा को मेरिट की बुनियाद पर बेल आउट किया था, और इसमें कोर्ट ने अच्छी खासी अमाउंट जो रखी है 7 करोड़ रुपीज इसमें उन्होंने सिक्योरिटी बॉन्ड के तौर पर अदालत में जमा करवाए थे जर जमानत के, इसके गिर्द आपको फिर रिहा किया जाएगा। अगर सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, नैब का ये हक है, हर पार्टी का हक होता है, अगर ये इनकी जमानत ना होती तो मरियम सुप्रीम कोर्ट में चली जाती, अब अगर इनकी जमानत होगी तो नैब गया, अब नैब के पास ऐसे खाना पूरी तो नहीं हो रही मलिक साहब कहीं पे कि जी हमने अपलेंट कोर्ट को जो है वो अप्लाई करना था सो कर दिया, हमारे पास कुछ है या नहीं है, जो स्टेप्स हैं कानूनी हम उनको अवेल कर लें, दैट्स इट। इसके अलावा ना कोई मेहनत होगी, ना कोई सबूत इकट्ठे किए जाएंगे, और फिर मामला सिर्फ और सिर्फ लोगों के सामने रख दिया जाएगा, हमने बड़ी कोशिश की, अदालतों ने रिहा कर दिया। देखो दो चीजें होती हैं बिल्कुल, एक तो आप ये कह रहे हैं कि जी जो गवर्नमेंट पे प्रेशर जाएगा कि जी आपने तो बड़ा कहा था कि जी बड़े इसमें बड़ी करप्शन इन्वॉल्व है, अरबों रुपए इन्वॉल्व है, तो वो पैसा कहाँ गया, तो उनको एक मिल जाएगा पैसेज की देखिए जी अदालत हमने तो बड़ी कोशिश की थी, अदालतों ने उनको रिहा कर दिया, अदालतों पे तो हम कुछ नहीं कह सकते, अदालतें हमारे दौर में अदालतें आज़ाद हैं, ऐसी बात नहीं है, अदालतें बिल्कुल आज़ाद हैं, लेकिन अदालतें उस वक्त मुजरिम को कन्विक्ट करती हैं जब मुजरिम के खिलाफ मुलजिम के खिलाफ सबूत मौजूद हो। और ये काम यकीनन मुलजिम का नहीं होता, कोई भी मुलजिम ये नहीं कहता कि ये मेरे पास सबूत हैं, ये ले लीजिए, मुझे गिरफ्तार कीजिए, मुझे सजा दीजिए, बल्कि ये काम प्रोसिक्यूशन का है, ये काम नैब का है कि वो सबूत ढूंढे और लेकर आए। अगर मुलजिमान से सबूत लेने हैं तो फिर आपका अदारा बंद कर देते हैं, नैब को बंद हो जाना चाहिए, प्रोसिक्यूशन के तमाम अफसरान को घर भिजवा देना चाहिए। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी का ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 खवातीन की नाहली से मुतल्लिक केस आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर जेरे समाअत था, फैसला महफूज कर लिया गया है। नाहली की दरखास्त किसने दायर की, बुनियाद क्या बनाई, ये जान लेते हैं अपने रिपोर्टर आसिफ शाह से। जी आसिफ शाह जी, राय साहब पीटीआई की 3 खवातीन अरकान असम्बली की नाहली केस का फैसला जो है वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने महफूज किया है। ये 3 खवातीन जो है पीटीआई की रुकन कौमी असम्बली हैं, इनमें कंवल शोजेब हैं, उसके साथ साथ मलाइका बुखारी हैं और ताशफीन सफदर हैं। इनकी अहलियत को चैलेंज किया गया था और आइन के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ना अहल करने की इस्तदा जो थी वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दाखिल की गई थी, और ये दरख्वास्त जो थी वो मुस्लिम लीग नून की शाइस्ता परवेज साहिबा और ताहिरा बुखारी ने जो थी वो दायर की थी इस्लामाबाद हाईकोर्ट में। इसका फैसला जो है वो महफूज हो गया है और किसी वक्त भी जो है वो सुनाया जा सकता है। इन 3 खवातीन पर जो इल्जाम जो नाहली की दफात लगवाई गई हैं वो 62(1)(f) के तहत हैं, और ये वही आपको मालूम है कि 62(1)(f) जो है 62(1)(f) ये वही है जो कि इस्लामी ताजीरात सदाकत और अमानत से मुतल्लिक है। लेकिन कहा क्या गया है, कोई झूठ बोला है, कोई इन्होंने करप्शन की है, कोई फ्रॉड किया है, कहा क्या गया है, जवाब क्या बनाया गया है?
राय साहब, ये काफी तवील अरसे से ये केस चल रहा था इन तीनों खवातीन का, जब से ये रुकने कौमी असम्बली बनी थी, तो इस पर जो मुस्लिम लीग नून की शाइस्ता परवेज साहिबा हैं जो कि लाहौर से रुकने असम्बली है उनकी बेगम है, और फिर वो मुस्लिम लीग नून की अहम रहनुमा तायरा बुखारी, इन्होंने जो दरख्वास्त दायर की थी वो 62(1)(f) बनाई गई है। अब 62(1)(f) में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं जिसमें के जैसे कि आपने अभी बताया कि वो जो वादा खिलाफी है और ये दूसरी तीसरी दफात है, ये तमाम शामिल होती जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आसिफ चौधरी, आपने हमें डिटेल के साथ आगाह किया। मलिक साहब, खवातीन, तीन खवातीन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इनके खिलाफ मामला चल रहा है 62 और 63 की दफात के तहत, और सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, माफी चाहता हूँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस हवाले से फैसला महफूज कर लिया है। क्या समझते हैं आप इन खवातीन के खिलाफ फैसला क्या मुतवक्के हो सकता है, क्योंकि फाइनल जजमेंट तो डेफिनेटली इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ही देनी है। देखिए, इसमें ये होता है कि क्वालिफिकेशन ऑफ ए मेंबर, तो अगर तो इन्होंने कोई मिस डिक्लेरेशन किया, जब आप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एज ए कैंडिडेट अपने नॉमिनेशन पेपर देते हैं तो आपको एक परफॉर्मा दिया जाता है जिसमें आपके एसेट्स आपके वो दिए जाते हैं। अगर बाद में ये कंफर्म हो जाए कि इनके जो एसेट्स थे ये मिस डिक्लेयर किए गए हैं, इसमें झूठ बोला गया है, या ये भी होता है कि इनके खिलाफ कोई ऐसा एलिगेशन हो, तो ये सारी चीज़ें अगले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त इनके कागज अप्रूव कर लिए होंगे और ये केस चल रहा होगा। अब यकीनन थोड़ा सा 62-63 को भी थोड़ा सा एलैबोरेट कर दीजिए कि वो 62-63 है क्या। हम लोगों को, बहुत सारे लोगों को, पाकिस्तानियों को ये दफात अजबर हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी यादिश बखैर के तौर के ऊपर लोगों को याद तो रहे कि ये 62-63 है क्या। और इमरान खान साहब इस शिक के, इन दफात के हक के अंदर बोलते रहे और उन्होंने कहा था कि इन दफात को ख़त्म नहीं होना चाहिए, चाहे मैं इसकी के अंदर आ जाऊं, और इम्कानात उनकी जाने बढ़ते नजर आ रहे हैं। देखिए, जैसे कि हर कोई एग्जाम इस किस्म की चीज़ें होती हैं तो उसकी कंडीशंस होती हैं, ऐसे जो हमारे दस्तूर 1973 का आइन है उसका जो आर्टिकल 62 है और उसकी जो आगे 4-5 शिक्के हैं, इसमें जो कैंडिडेट होता है प्रोविंशियल असम्बली का हो, सेनेट का हो या नेशनल असम्बली का, इसकी क्वालिफिकेशन के लिए कि वो सादिक अमीन होना चाहिए, वो किसी अदालत से कन्विक्ट नहीं होना चाहिए, वो इंसेन नहीं होना चाहिए, वो पाकिस्तान का शहरी होना चाहिए, उसका वो वोट का अंदराज वो मुतलका सूबे में या एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में होना चाहिए, ये 5-6 जो उसकी क्वालिफिकेशन के मेरिट्स होते हैं। अगर इनमें से ज़ाहिर बाकी तो होंगे, लेकिन इसमें मिस डिक्लेरेशन वाला आ जाएगा कि डिसऑनेस्ट है। डिसऑनेस्ट क्यों है कि इन्होंने कोई कहीं ना कहीं से झूठ बोला है, जो अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें कुछ चीज़ छुपाई गई है। ज़ाहिर है अगर कुछ चीज़ आप छुपाते हैं उसको जो इलेक्शन कमीशन को आप उस वक्त नहीं दे प्रोवाइड करते और बाद आपने टैक्स वगैरह प्रॉपर पे बाद किया होता, मेरे इलम में आ जाता है एज ए वोटर या एज ए अपोनेंट या एज आम शहरी, तो मैं उनके खिलाफ कोर्ट में, कोर्ट ऑफ लॉ में जा सकता हूं कि फलां कैंडिडेट ने अपने जो नॉमिनेशन और या कोई झूठ बोला है, नॉमिनेशन पेपर्स में फलां चीजों को छुपाया है, मिसकंसील किया है, तो ये आप ईमानदार नहीं रही, डिसऑनेस्ट हो गई है। तो नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सपोर्टर की कहानी आपको सुनाएंगे। वो सपोर्टर आज हमारे साथ स्टूडियोज के अंदर मौजूद है, उसका कहना यह है कि उसने बड़ी उम्मीदों और आसों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कंपेन चलाई, उनको वोट दिए, लेकिन उसके साथ क्या हुआ है ये आपको बताएंगे, लेकिन वक्त हुआ एक ब्रेक का हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक से पहले आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सपोर्टर, एक वर्कर आज हमारे साथ स्टूडियोज के अंदर मौजूद है। उसने किन आंसू और उम्मीदों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया था, और क्या वो आंसे और उम्मीदें बाराई या फिर उसको सिर्फ और सिर्फ डिसअपॉइंटमेंट मिली है? क्या वाकयातन इमरान खान के कहने के मुताबिक इंसाफ अब उसके घर की दहलीज के ऊपर दस्तक दे रहा है? क्या कानून हरकत के अंदर आता है जब कोई जुर्म होता है, या फिर आज भी उसको जूते चटखाने पड़ रहे हैं और इंसाफ की तकमील के लिए, इंसाफ देने के लिए वो आज भी दर दर दरवाजे खटखटाने के ऊपर दस्तक देने के लिए मजबूर है? हमारे साथ स्टूडियोज के अंदर शाहिद सदीक मौजूद हैं। जाहिद सदीक से जान लेते हैं कि उनका इशू क्या है। जाहिद, वेलकम टू द शो। बड़ी आस और उम्मीद के साथ आपने सपोर्ट किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, यू गॉट योर गोल्स, और या फिर आपको डिसअपॉइंटमेंट हुई है? मैं इमरान खान गवर्नमेंट से बिल्कुल नाउम्मीद हो चुका हूँ, क्योंकि मेरा एक प्लॉट है जो फैसलाबाद में है, जिस पर वहाँ का इमरान खान का ही पीटीआई का एमपी है मलिक उमर फारूक, और उसका भाई मुबशर शहजाद, वो और एसएचओ थाना डचकोट
राणा आसम खान मिलकर मेरे प्लाट पर कातलों के गैंग से कब्जा करवाने की कोशिश करें। रुकर सुबाई असेंबली जी, उमर फारूक हल्का डिचकोट। अच्छा प्रोड्यूसर साहब, कोशिश कीजिए कि उमर फारूक साहब के साथ हमारा रابطہ हो जाए ताकि उनका मौकफ भी सामने आ जाए। ये इस वक्त तक तो सिंगल साइडेड स्टोरी है। अगर आज रابطہ नहीं होता उमर फारूक साहब आपका हमारे साथ, तो आप कल हमें टेलीफोन कर सकते हैं। आप अपना मौकफ देना चाहें तो हमारी टेलीविजन स्क्रीन आपके पॉइंट ऑफ व्यू के लिए हाजिर है। जी जाहिद, वो कातलों के गैंग ने 10 कत्ल किए हुए हैं और इस वक्त भी जो उनका गैंग लीडर है उसका बेटा इश्तियारी है और पुलिस ना उसको पकड़ रही है। मेरी नहीं, दीवार 10 कत्ल किसने किए हैं? रुकन सुबाई असेंबली ने किए, उसके गैंग ने जिनको वो सपोर्ट करता है और उनको गिरफ्तार नहीं होने देता। इस वक्त भी इश्तियारी होने के बावजूद पुलिस उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करी। मेरे प्लॉट की दीवारें गिरा दी हैं, गेट गिरा दिए हैं और उस पर चार बार कब्जे की कोशिश। है कहां पर जिस डचकोट की आप बात कर रहे हैं? ये फैसलाबाद से समुद्री रोड पर जाएं तो वहां पर है कस्बा डचकोट, तहसील व जिला फैसलाबाद है और वहां पर ये दीवारें गिरा कर ईंटें उठा कर ले गए हैं सारी। और मैं उस प्लाट फुकरा किस्म का कब्जा ग्रुप पहली दफा सुना है जो कब्जा करने की कोशिश के अंदर ईंटें भी उठा के ले जाता है। और वहां पर जनाब मेरी 60 साल से अबाई वो इहाता है, उसमें मैं रिहाइश पजीर हूँ खुद। वहाँ पर मैंने फिर उनके खिलाफ हर फोरम पर दरख्वास्तें दी हैं, SHO, DSP, SP, CPO, RPO, IG पंजाब, 8787 पे वज़ीरे आला कंप्लेंट सेल और इमरान खान के खुद कंप्लेंट सेल में मैंने दरख्वास्तें दी हैं। मुझे घुमा फिरा कर फिर उसी SHO के पास भेज देते हैं जो खुद उनके साथ मिला हुआ है। लिहाजा मेरे कोई एक्शन नहीं हो रहा। मुझे वहाँ पर चार बार फायरिंग हो चुकी है जिसके तमाम एविडेंस हैं, 15 के रिकॉर्ड्स हैं, 15 का अम्बला वहाँ पर जाके मुझे उनके शिकंजे से लेकर आता रहा। SP डॉक्टर फाहद हैं इस बात के गवाह कि मेरे पे जानलेवा हमला होता रहा। अभी भी मुझे धमकियाँ दी जा रही हैं कि अगर तुमने प्लॉट को ना छोड़ा, रिहाइश वहाँ से ना छोड़ी और इसको छोड़ दो, ये हमें चाहिए, हमारी जरूरत है, वरना तुम्हें जान से मार दिया जाएगा। ये कौन कहता है? ये कब्जा ग्रुप कहता है या वो रुकन सुबाई असेंबली कहते हैं? रुकन सुबाई असेंबली मुबशर शहजाद उसका भाई, उसने कहा। और इवन के मलक उमर फारूक की एक फोन कॉल भी है जिसका रिकॉर्ड है, जिसमें वो खुद एडमिट कर रहा है कि मेरे प्लॉट पर इन लोगों ने कब्जे की अटैम्प्ट की हैं और वो मुलजमान के लिए पुलिस को फोर्स कर रहा है कि इनको बीच में से पर्चे के निकाल दिया जाए। जब वो इन्वेस्टिगेशन में गुनाहगार हो गए तो फिर ये पर्चा खारिज करने के दरपा है। पर्चा होने के बावजूद पुलिस ने ना उनको गिरफ्तार किया है, ना आज तक उनसे असला बरामद किया है और उनसे उल्टा कह रहे हैं कि आप कोई दरख्वास्त दें ताकि इसके खिलाफ हम पर्चा दर्ज करें उसको अंदर करें। आप कह रहे थे कि आपका पर्चा दर्ज नहीं हो रहा, अभी आपने कहा है कि आपका पर्चा दर्ज हो गया है, गिरफ्तारी नहीं हो रही। फैक्चुअल पोजीशन क्या है? एक पर्चा मेरा मोहसिन बसरा ने किया था। अच्छा, जब वो पर्चा क्या था? वो 447 511 148 149। ये होती है कि कब्जा करने की नाकाम कोशिश, इन्होंने कोशिश की, उन्होंने उनसे वो कोशिश। और अब कौन सा पर्चा करवाने की आप कोशिश कर रहे हैं? इन्होंने दोबारा उस पर कब्जा करने की कोशिश की है, उसमें बुनियादें खोदी हैं, कमरे बनाने की कोशिश की है, अपने जानवर बांधे हैं और असला लेके मुसल्ला हालत में वहां पर चारपाइयां बिछा कर बैठ गए थे। क्या ये कोई जंगल है डचकोट जहां पर लोग इस तरह कब्जा करते फिर रहे हैं, असला लेके दंदनाते फिर रहे हैं? क्या कोई ये जंगल का इलाका है या वहां का SHO, वहां के पुलिस वाले जो है उनके मुंह को कोई हराम लग गया है? वो SHO जो है उसके मुंह को हराम लगा हुआ है। थाने की दीवार के साथ हीरोइन बिकती है, वहां पर एक फटाल रखा हुआ है जिस पर खुलेआम दिन की रोशनी में हीरोइन बेची जाती है। थाने के आशीर्वाद है तो बेची जाती है। 150 गांव का वो थाना है और उसमें मोस्टली ज्यादा कत्लो गारत के वाकयात होते हैं। ये हर बंदे से पैसे लेते हैं, पैसे के बगैर यहाँ से कोई काम नहीं हो सकता। अब आप चाहते क्या हैं? आपकी इस्तदा क्या है इमरान खान से, आपके वजीर आजम से? वो वजीर आजम जिसको आपने वोट दिए, जिसके साथ आपकी आसें और उम्मीदें थी, वो जो कहता था दस्तक देगा इंसाफ आपके घर की दहलीज पर, सब झूठ है, सब झूठ है। क्योंकि MPA ने खुद जाली कागज बनवा के दिए 36 नंबर के। मैं मालिक हूं 38 नंबर का।
उसके बावजूद मेरे प्लाट पर बार बार मुदाखलत की जाती है, मुझे खुदारा इन बंदों को गिरफ्तार करके पर्चे दर्ज करके गिरफ्तार करे किया जाए और इंसाफ दिलवाया जाए और उस MPA को ख़ास तौर पर इबरत का निशाना बनाया जाए जो इन तमाम वाकयात में मुलव्वस और डिचकोड की हदूद में एक क्रिकेट ग्राउंड या स्टेडियम था जिस पर कब्जा करके वो ग्राउंड खत्म कर दिया गया। ये वही इमरान खान असेंबली ने किया जी, ये वही इमरान खान है। इंसाफ के साथ उसका ताल्लुक है जी जी। उमर फारूक की बात कर रहे हैं, उमर फारूक और मामने खुसूसी वजीर आला पंजाब, उसने क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर कब्जा कर दिया। अल्लाह अकबर जी। अब्दुल्ला मलिक साहब क्या कहते हैं आप, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनके ऊपर उम्मीदें थी आवाम को, जिनसे उम्मीदें थी इमरान खान को, वो लोगों के साथ धोखा कर रहे हैं, वो जमीनों के ऊपर कब्जा कर रहे हैं, हत्ता कि क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर कब्जा कर लिया है और इस गरीब आदमी का दो चार कनाल का जो प्लॉट है उसके ऊपर कब्जे की मुतअद्दिद अटेम्प्ट्स की गई हैं। वो कब्जा ग्रुप का अंदाजा कीजिए कि कितना फुकरा किस्म का वो कब्जा ग्रुप है जो कब्जा करने आता है ईंटें भी उठा कर ले जाता है, तो चोरी वोरी का पर्चा होना चाहिए था। खैर पहली बात तो यह। अब दूसरी बात, बड़ी अहम बात यह है कि चूंकि आपके प्रोग्राम का एक लीगल सेल है और मैं भी उस लीगल सेल का हिस्सा हूँ, हम उस लीगल सेल के साथ से इनकी जो मुश्किलात हैं उनके लिए अपनी कोशिश जरूर करेंगे। अकामत बाला हैं उन तक इनकी एप्लीकेशन भी। और साहब अब हम क्या करेंगे, इन्होंने तमाम लीगल जो दरवाजे हैं वो खटखटा लिए हैं, तमाम रेमेडीज अवेल कर ली हैं, अदालतों के अंदर ये जा चुके हैं, दरख्वास्तें दे चुके हैं, जब इनकी कोई बात नहीं सुनेगा तो हम भी कारखाने में तूती की तरह नहीं लगेंगे या कोई और अभी ऑप्शन मौजूद है? डॉक्टर साहब पहली बात तो यह कि आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि जो एक MPA होता है आज भी वो अपने इलाके का बादशाह है। देखिए थाने का उसके जितने भी थाने हैं उसकी मर्जी के बगैर SHO नहीं लगता, AC उसकी मर्जी के बगैर नहीं लगता, मजिस्ट्रेट और वो जो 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 इंतजामिया से लोग तलक रखते हैं वो उसके बगैर, ज़कात कमेटी उसके, देखना जब जब एक SHO को एक MPA लगवाएगा तो वो मजलूबों की दादरसी कैसे करेगा? अगर एक इनकी जैसे इनकी दरख्वास्त है ही MP के खिलाफ और SHO उनका लगाया हुआ है तो इनको तो थाने के अंदर घुसने नहीं देंगे, बल्कि मैं तो ये देखना चाह रहा था कि शायद इनके खिलाफ 3-4 पर्चे वैसे धमकियों के ना हो जाएं, क्योंकि इस किस्म के पर्चे वो बता रहे हैं कि उनके खिलाफ दरख्वास्तें दिलवाई जा रही हैं जी, लेकिन हम उनको आपके प्रोग्राम की विशाल से बताना चाहते हैं कि जिस रियासत मदीना की बात वो करते हैं उनके प्राइम मिनिस्टर, वो तो शायद उस पर अमल दरामद ना करें, लेकिन आपके प्रोग्राम का जो लीगल सेल है वो उनको यकीनन कानून के दायराकार में लाएगा और कानून का दरवाज़ा हम खटखटाएंगे। जाहिर है एक अदालत हम कहा करते हैं कि ऊपर भी है, उस अदालत से हम इंसाफ मांगेंगे, अपने इस भाई की यकीनन मदद करेंगे और कोशिश करेंगे कि इनको इंसाफ दिलाने में अपना किरदार अदा करें। लेकिन इमरान खान साहब आप सुन लीजिएगा, ये जो प्रोग्राम हो रहा है जैसे राय साहब ने खुद भी कहा कि ये कि वन साइड स्टोरी है, लेकिन अगर कोई दूसरा फरीक अपनी राय देना चाहे उसके लिए ओपन प्लेटफॉर्म है, यही तकाजा होता है, अगर वो आना चाहे तो मोस्ट वेलकम। लेकिन आप देखिएगा कि आपकी रियासत मदीना में आपके ही करिंदे किस तरह लोगों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, कानून का न सिर्फ मजाक उड़ा रहे हैं बल्कि दिखा रहे हैं कि हम ताकतवर हैं, हमें नहीं प्रेवेल करना है और आप हमारी रियाया हो, हमारे मातहत हो, कीड़े मकोड़े हो, आपके लिए न तो इंसाफ है न इंसाफ के लिए कोई दर है, ना आपको हम इंसाफ दिला सकते हैं। और खान साहब अगर ये ताकत की जंग है तो यकीन जानिए ये जंग हम ही जीतेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हो या पूरी दुनिया के अंदर हो आवाम से ज्यादा ताकत किसी के पास नहीं होती। पाकिस्तान के आवाम को जरा मुत्तहिद हो लेने दीजिए, इंशाल्लाह ताला हम छीन के इंसाफ लेंगे और वो जो ख्वाब आपने दिखाए थे उन ख्वाबों की ताबीर हम खुद लेकर आएंगे। हमें आपसे तवक्कुआत बहुत थी, अभी वक्त है आपके पास, खुदारा उसके ऊपर इंप्लीमेंट कीजिए जो लफ्ज आपने अपने मुंह से निकाले हैं, जिस इंसाफ की आप बात किया करते थे उस इंसाफ को इंप्लीमेंट करके दिखाइए। यहां पर यू टर्न ना लीजिए, बहुत यू टर्न हो चुके, अगर यहां पर भी आप यू टर्न लेंगे तो फिर आपके आने का क्या जवाब, आप जैसे अब्दुल्ला मलिक ने कहा तसलसल लग रहे हैं हमें उस 70 साल का जो 70 साल करप्शन के अंदर घुटने घुटने फंसा हुआ है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।